वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अवैस रज़ा है और मैं ये टाइपिंग का पहला टेस्ट दे रहा हूँ। बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे हमने पूछना है। आप हमें ये बताएं कि इन पेज को किस कंपनी ने बनाया है। सर उसको कॉन्सेप्ट सॉफ्टवेयर है, ये इंडिया की कंपनी है। हाँ, वेरी गुड, शाबाश शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। वेरी गुड। शाबाश, स्कोर है 35। बेटा कम स्कोर है, 35 आपका स्कोर है। 30 से ज़्यादा, 40 से कम, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है, शाबाश, थैंक यू।